मेरे हस्बैंड है, उनको 2-3 साल से बहुत प्रॉब्लम था नाक का, तो अभी उनका यहाँ पे हम लोग ने सर्जरी करवाया है, अभी बहुत अच्छा है, अभी उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और स्नोरिंग का जो आवाज़ बहुत बड़ा था अभी एकदम नॉर्मल हो गया है, तो बहुत अच्छे से ऑपरेशन हो गया उनका। 1 महीना हुआ ऑपरेशन का, राइट? उसके हाँ, पहले 1 इनको महीना। क्या होता था? रात को क्या होता था जब उनको सोते थे तो? सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रही थी, नींद खुल जाती थी बार बार, अभी वो सब प्रॉब्लम निकल गई है। और जो झटके आते थे सोते सोते, आपने बताया था ना कि इनको हाँ, बहुत झटके आते थे, हाँ, अटक जाती थी अटक सांस। जाते थे सर, तो अभी वो कुछ भी नहीं हो रहा है, अभी स्मूथली सो रहे हैं आराम से, सिर्फ नाक के ऑपरेशन से, राइट? नाक के ऑपरेशन के बाद। अभी आपको लग रहा है गले के ऑपरेशन की जरूरत है कि जरूरत ही नहीं है? नहीं, जरूरत ही नहीं अभी है। कुछ जरूरत नहीं है। आप बताइए, आपको कैसा लग रहा है, फ्रेशनेस वगैरह? मैं विजय छेड़ा। मुझे नए तो 20 साल से नाक का प्रॉब्लम चलता था, और मेरा 2 साल पहला एक्सीडेंट हुआ था, नाक पे थोड़ा एक्सीडेंट का असर हो गया, नाक पे थोड़ा डैमेज हो गया, और राइट साइड में हड्डी एकदम क्रॉस हो गया, और लेफ्ट में साइनस और मसे दोनों नाक में भरपूर थे। मैंने मेरे फैमिली डॉक्टर के पास कांटेक्ट किया था, उन्होंने आपका डॉक्टर विकास अग्रवाल और पटेल साहब का कांटेक्ट करने को बोला, और मैं यहाँ आया। तो यहाँ आने के बाद इन्होंने मेरे से अच्छे इतना बातचीत कर, इतना अच्छा मेरे से रिलेशन से बात किया कि मेरे को बोला कि आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा। ऑपरेशन करने के बाद उन्होंने इतना तक कहा कि आपका 5 साल का आयुष्य भी ज़्यादा हो जाएगा, और इतना अच्छे से मेरे से कोऑपरेट करके मेरा ऑपरेशन हुआ है। और ऑपरेशन होने के बाद आज मुझे रात को एकदम भरपूर अच्छी नींद आ रही है, जो कि मैंने पहला नींद किया था वो मुझे मालूम नहीं था, और इतना भरपूर नींद आ रही है। श्वास भी एकदम, जो दोनों नाक में, जैसे फर्स्ट टाइम ऑपरेशन करके उसने पट्टी निकाला, तो जैसे कि मेरे नाक में मेंथल का ठंडक होता है, ऐसी ठंडक रही, जो हकीकत है पता था। और एकदम अभी मुझे भरपूर आनंद आ रहा है, और नींद भी अच्छी आ रही है, ना झटके आ रहे हैं रात को सोने में, और ना कोई सर दुखता है, ना आँख में से कोई पानी आ रहा है। अच्छा, तो पहले आपका सिर दुखता सर रहता दुखता था सुबह उठने के बाद? उठने का। और मेरे में जो आलस था, वो आलसपना ऑपरेशन के बाद पूरा निकल गया। मैं जिधर जाऊँ उधर मैं झपकी लेता था, अब झपकी लेना बंद हो गया पूरा। वजन कुछ घटा कि नहीं? वजन 2, और उसके वजन के 3 किलो मेरा वजन भी कम हो गया है। अरे वाह, अपने आप? अपने आप। वेरी नाइस। कितना अभी, कितना टाइम हुआ सर्जरी का? सर्जरी मेरा 16 फरवरी को हुआ था। आज पक्का 1 महीना हुआ है पक्का। लेकिन थैंक्स डॉक्टर विकास अग्रवाल एंड थैंक्स पटेल साहब।